नमस्कार दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर फैक्ट और आज का फैक्ट इतना शॉकिंग है कि आप सोच नहीं पाओगे, स्तंभित कर देने वाला। सच है ये, एक लाइटनिंग बोल्ट का टेम्परेचर होता है 30,000 केल्विन, जबकि सन की सरफेस सिर्फ 5,778 केल्विन। मतलब जब बिजली गिरती है उस पल वो सूरज से भी ज्यादा जल रही होती है। क्रेजी लगाना, सोचो इतनी हीट सिर्फ 1 सेकंड के लिए जमीन को छू जाए तो क्या होगा। अगर आज कुछ नया सीखा हो तो चैनल सब्सक्राइब करो और चलो मिलके हर दिन कुछ नया सीखते हैं।